भाइयों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो स्क्रीन रिकॉर्डर में अधिकतर ये प्रॉब्लम होती है कि ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं होती है। तो अभी हमारे पास है एमआई का मोबाइल नोट 8 प्रो। तो इसमें भी मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा था तो उसमें साउंड नहीं आ रहा था। तो इसका एक सॉल्यूशन है कि अपने स्क्रीन रिकॉर्डर में जाइए, जो ये स्क्रीन रिकॉर्डर है इसमें जाना है और ये कॉर्नर पे एक सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। इस सेटिंग के ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पे साउंड का ऑप्शन है, तो उसमें जाना है। अभी मैं उसके अंदर नहीं जा पा रहा हूँ क्योंकि मैं अभी उसी से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो उसके अंदर नहीं जा पा रहा हूँ। तो उसके लिए मैंने एक स्क्रीनशॉट ले रखा है। तो उसमें वो ऑप्शन ये जो है ना, ये माइक पे क्लिक कर देना है। जो माइक वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, तो आपका ऑडियो रिकॉर्डिंग भी होगा। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ऑडियो रिकॉर्डिंग भी चालू हो जाएगा। धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। ओके, बाय।